बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेडमी नोट 14 प्रो 5G मार्केट में आ चुका है। रेडमी ने एक अच्छा मॉडल जो पेश किया है अपने कस्टमर के लिए। रेडमी 14 प्रो 5G मार्केट में आ चुका है। माशाल्लाह अच्छी डिज़ाइनिंग के साथ मार्केट में आ चुका है। इसके कैमरे की बात की जाए तो कैमरा इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। आईफोन 40 प्रो मैक्स के मुकाबले में ये मोबाइल आया है। इसका नाम है Redmi Note 14 Pro Max। मार्केट में आ चुका है काफ़ी अच्छे रिजल्ट के साथ। जूमिंग भी काफ़ी अच्छी है। तो ये रेडमी का न्यू मॉडल है।